प्यारे बच्चों, देखो क्लिनिक प्लस शैम्पू। क्लिनिक प्लस शैम्पू को हिंदी में क्लिनिक प्लस शैम्पू कहते हैं। यह बालों को मजबूत बनाता है। क्लिनिक प्लस शैम्पू। ये देखो बच्चों, सन सिल्क शैम्पू। सन सिल्क शैम्पू को हिंदी में सन सिल्क शैम्पू कहते हैं। ये बालों को मुलायम बनाता है। सन सिल्क शैम्पू। प्यारे बच्चों, देखो हेड शोल्डर्स शैम्पू। हेड शोल्डर्स शैम्पू को हिंदी में हेड एंड शोल्डर्स शैम्पू कहते हैं। ये डैंड्रफ दूर करता है। हेड एंड शोल्डर्स शैम्पू। ये देखो बच्चों, पंटीन शैम्पू। पंटीन शैम्पू को हिंदी में पैंटीन शैम्पू कहते हैं। ये बालों को चमकदार बनाता है। ये है पैंटीन शैम्पू। प्यारे बच्चों, देखो डव शैम्पू। डव शैम्पू को हिंदी में डव शैम्पू कहते हैं। ये बालों को स्मूथ बनाता है। ये है डव शैम्पू। ये देखो बच्चों, ट्रेसेम शैम्पू। ट्रेसेम शैम्पू को हिंदी में ट्रेसमे शैम्पू कहते हैं। ये बालों को स्टाइलिश बनाता है। ट्रेसमे शैम्पू। प्यारे बच्चों, देखो वाटिका शैम्पू। वाटिका शैम्पू को हिंदी में वाटिका शैम्पू कहते हैं। ये हर्बल शैम्पू होता है। ये है वाटिका शैम्पू। ये देखो बच्चों, हिमालया शैम्पू। हिमालया शैम्पू को हिंदी में हिमालय शैम्पू कहते हैं। ये प्राकृतिक तत्वों से बना होता है। शैम्पू। प्यारे बच्चों, देखो पतंजलि शैम्पू। पतंजलि शैम्पू को हिंदी में पतंजलि शैम्पू कहते हैं। ये आयुर्वेदिक शैम्पू होता है। ये है हिमालय शैम्पू। ये देखो बच्चों, लोरियल शैम्पू। लोरियल शैम्पू को हिंदी में लॉरियल शैम्पू कहते हैं। यह बालों को मजबूत करता है। ये है लोरियल शैम्पू। प्यारे बच्चों, देखो गार्नियर शैम्पू। गार्नियर शैम्पू को हिंदी में गार्नियर शैम्पू कहते हैं। ये बालों को पोषण देता है। ये है गार्नियर शैम्पू। ये देखो बच्चों, इंदुलेखा शैम्पू। इंदुलेखा शैम्पू को हिंदी में इंदुलेखा शैम्पू कहते हैं। यह बालों के लिए अच्छा होता है। ये है इंदुलेखा शैम्पू। प्यारे बच्चों, देखो केश किंग शैम्पू। केश किंग शैम्पू को हिंदी में केश किंग शैम्पू कहते हैं। ये बालों की देखभाल करता है। ये है केश। ये देखो बच्चों, मामा अर्थ शैम्पू। मामा अर्थ शैम्पू को हिंदी में मामा अर्थ शैम्पू कहते हैं। ये केमिकल फ्री होता है। मामा अर्थ शैम्पू। प्यारे बच्चों, देखो वाव शैम्पू। वाव शैम्पू को हिंदी में वाव शैम्पू कहते हैं। ये बालों को हेल्दी बनाता है। वाव शैम्पू। वाव। ये देखो बच्चों, बायोटिक शैम्पू। बायोटिक शैम्पू को हिंदी में बायोटिक शैम्पू कहते हैं। यह हर्बल शैम्पू होता ये है। है बायोटिक शैम्पू। प्यारे बच्चों, देखो खाड़ी शैम्पू। खाड़ी शैम्पू को हिंदी में खादी शैम्पू कहते हैं। यह प्राकृतिक शैम्पू है। ये है खादी शैम्पू। ये देखो बच्चों, मीरा शैम्पू। मीरा शैम्पू को हिंदी में मीरा शैम्पू कहते हैं। ये बालों को मजबूत बनाता है। प्यारे बच्चों, देखो रिजॉइस शैम्पू। रिजॉइस शैम्पू को हिंदी में रिजॉइस शैम्पू कहते हैं। ये बालों को मुलायम बनाता है। ये है रिजॉइस शैम्पू। ये देखो बच्चों, क्लिनिक ऑल क्लियर शैम्पू। क्लिनिक ऑल क्लियर शैम्पू को हिंदी में क्लिनिक ऑल क्लियर शैम्पू कहते हैं। ये डैंड्रफ हटाने में मदद करता है। शैम्पू। आज हमने 20 शैम्पू के नाम सीखे। आपको इनमें से कौन सा शैम्पू सबसे ज्यादा पसंद आया, बताइए।